Good morning, everyone. Happy New Year to everyone. And I'm sure आप बहुत खुश होंगे, मजे में होंगे और बहुत हैप्पी होंगे. दोस्तों, आज का सेशन हम बात करें इंटरनेशनल इवेंट्स ईयर 2020 इन रिव्यू. I'm sure you must have enjoyed our first module, which is about national events. Okay, so this is month-wise revision. दोस्तों, ये एक समय था जहां पे बहुत बड़े बड़े इवेंट्स हुए. One of the big event was the blast in Beirut, okay, where more than 200 people died and it was more than $15 billion, you can say, money was wasted. Similarly, there was a kind of fight happening in France against Christianity and Islam. The France secularism was very different, and when they are talking about, you can say, secularism, they are hurting Islam, and thereby Samuel Paty, as a teacher, he was killed. Similarly, we all know there was a war took place between Armenia and Azerbaijan. Okay, and similarly here in Iran, America openly declared a lot of problems on Iran, in fact a sort of war. So at the start of the year, we can say Iran's major, Mr. General Soleimani, was killed by a drone. And similarly, through artificial intelligence, at the end of a year, you can say Iran's nuclear scientist, you can say Mohsen Fakhrizadeh, was killed. Okay, so those kind of scenarios are creating a lot of news. So here we are trying to understand what is the scenario happen in this international world. My dear friend, this session may be a little longish, number one, and may be challenging. My dear friends, it is month in a review. We are looking at how very important events are, you can say, happen. And in one session, you are getting all events. Remember, this is reasonably tougher module than the national events, because many things may not be known to us. Okay, let me start to talk about January 2020. Okay, so the year started with very interesting thing. At the start of the year, we all understood that there was a problem with Corona, there was a problem with USA and Iran, okay? And you can say there are varieties of the things taking place. So we start with one very important part, which is called Canada. We got a bomb cyclone there. In the history of, you can say, Canada, this is possibly for the first time, or in 21 year time, you can say the record was, you can say, made, where 30 inch of, you can say, him varsha jisko bolte hain, ya snow rain jisko bol sakte hain. So that's huge, hai na, kafi jyada dikkat hui dosto. And not just Canada, bomb cyclone, okay, lot of places, lot of problem took place. Okay, for example, hum baat kare Spain ke andar. Spain, we got a cyclone called Gloria. Gloria cyclone, jiski wajah se, you can say, 50 feet bade bade, you can say, waves nikle. Okay, 50 feet ke waves, that's huge. Okay, that's huge in Spain. Okay, similarly, if we talk about, you can say, Britain. So what happened in Britain? Britain ke andar, us samay pe, Brendan, you can say, cyclone aya, that is called Brendan cyclone. Similarly, you can say, Dubai was flooded heavily. Dubai was flooded, huge rain, okay, heavy rain took place in Dubai. Okay, this is flooded, very important. And more importantly, in Australia, because ye January ka samay hota hai, north mein it is, you can say, winter, while in south, okay, it is, you can say, summer. So that means Australia got into big trouble. Australia got heavy, you can say, temperature rise, huge temperature rise, okay, high temperature rise, and thereby they lost some around 21,000 crore of rupees. You can say that's a kind of, you can say, problem took place. There were, you can say, fire, you can say, wildfire took place. Okay, so aapne dekha hoga, iske baare mein bahut baate hui thi. I'm sure this is very important. Similarly, okay, now there are some issue
related to America and Iran. Okay, so America के तरफ से है ना इराक में बगदाद के एयरपोर्ट के ऊपर, बगदाद के एयरपोर्ट के ऊपर से ईरान के टॉप कमांडर मिस्टर जनरल सुलेमानी वॉज किल्ड. ओके, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, किसने मारा भैया? अमेरिका की तरफ से हुआ. किसको मारा? ईरान में. कहां पर हुआ? दिस इज इन इराक. ओके, इराक बगदाद. ओके, सो देयर वाज अ रॉकेट लॉन्चर व्हिच वाज मेड एंड जिसकी वजह से प्रॉब्लम हुआ. ठीक है, जिसकी वजह से ईरान ने, द रिप्लाई फ्रॉम ईरान वाज दे लॉन्च 22 मिसाइल्स, यू कैन से ऑन, यू कैन से अमेरिकन एम्बेसी. ओके, अमेरिकन एम्बेसी के ऊपर 22 मिसाइल उन्होंने छोड़ी. ठीक है, वेरी इन 80 पीपल डाइड ह्यूज. ओके, एंड मोर इंपॉर्टेंटली, पहली बार ईरान ने अमेरिका के ऊपर सीधा वार किया. दिस हैज हैपेंड फॉर द फर्स्ट टाइम. ओके, ठीक है, दिस हैज हैपेंड फॉर द फर्स्ट टाइम. बिल्कुल सही बात है. कासिम सुलेमानी, जनरल कासिम सुलेमानी वॉज किल्ड एंड दैट वॉज यूएस ड्रोन अटैक के द्वारा बगदाद में इनकी मौत करी गई. और 40 सालों में पहली बार ईरान ने इतना बड़ा अटैक किया. दोस्तों, ये बहुत महत्वपूर्ण चीज रही. ठीक है, इसी समय पे ब्रिटेन का फाइनल डिसीजन आ गया दैट दे विल एग्जिट फ्रॉम यूरोपियन यूनियन. यस नो, ब्रेक्सिट फ्रॉम यूरोपियन यूनियन. और डेट डिसाइड किया गया 31 दिसंबर 2020. इसके बाद ब्रिटेन ब्रेक्सिट का पार्ट नहीं रहेगा. यस नो. सिमिलरली फ्रांस में, सिमिलरली इन फ्रांस से एक बहुत बड़ी स्ट्राइक लगाई गई. 200 सालों में पहली बार, ठीक है, फर्स्ट टाइम इन 200 इयर्स ये बहुत बड़ी स्ट्राइक लगाई गई दोस्तों. दैट हैड क्रिएटेड लॉट ऑफ ट्रबल इन फ्रांस. ओके, सो दिस इज प्राइमरली बिकॉज वहां पे पेंशंस के बारे में ये लोग एग्री नहीं कर रहे थे. ठीक है, सो दिस इज 31 दिसंबर 2020, विच इज अ ट्रांजिशन पीरियड. बिल्कुल सही बात है स्नेहा जी. ठीक है, आप सही बोल रहे हैं. ठीक है, ट्रांजिशन पीरियड के बारे में बात है. वेरी गुड, लेट्स मूव एंड टॉक अबाउट व्हाट हैपेंड इन फेब्रुआरी. बहुत ही मजेदार सी दुनिया बनी फेब्रुआरी में दोस्तों. फेब्रुआरी 2020 टर्न आउट टू बी वन ऑफ द वेरी क्रूशियल टाइम वेरिन इन यूएसए आफ्टर 47 डेज द इंपीचमेंट प्रोसेस व्हेन एंडेड. ठीक है, मिस्टर ट्रंप सर्वाइव्ड. ओके, आई एम श्योर यू ऑल अंडरस्टैंड व्हाट इज इंपीचमेंट. हिंदी में इसको बोलते हैं महाभियोग. ठीक है, कोई भी प्रेसिडेंट को अगर अपनी पोस्ट से निकालना है, ठीक है, सो दैट इज कॉल्ड इंपीचमेंट प्रोसेस. सो यूएसए के अंदर डोनाल्ड ट्रंप साहब के ऊपर इंपीचमेंट का आरोप लगाया गया था. ठीक है, इन फेब्रुआरी ही सर्वाइव्ड. ठीक है, उस आरोप से उनको मुक्त किया गया. ये सुनो, ट्रंप साहब ने बजट प्रेजेंट किया जहां पे नासा के लिए ही स्पेंड मोर देन 1.78 लाख करोड़. ठीक है, व्हाइल फॉर द डिफेंस पर्पस ही स्पेंड सम अराउंड, यू कैन से 52 लाख करोड़. दिस इज अ काइंड ऑफ मनी दे स्पेंड ऑन देयर बजट. ओके, दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग. ठीक है, उन्होंने इंपीचमेंट के बाद दोनों हाउसेस को उन्होंने प्रेजेंट किया. ठीक है, और वहां पे उन्होंने थीम दी, इट इज ग्रेट अमेरिका कमबैक. ठीक है, ये थीम के ऊपर उन्होंने से बड़ी स्पीच दी. और यही ट्रंप साहब, ठीक है, फॉर द फर्स्ट टाइम ही केम टू इंडिया, इज अ 45th प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका, सॉरी. ठीक है, 46th जो साल के एंड में नए प्रेसिडेंट मिल गए उनको, 46. ठीक है, ही केम टू इंडिया इन अहमदाबाद. कल भी हमने बात करी थी, यू कैन से नमस्ते ट्रंप. ओके, नमस्ते ट्रंप से शुरुआत करी अहमदाबाद में. ओके, सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, ठीक है, सो दोस्तों,
ब्रिटेन जो करीबन 47 ईयर से, ठीक है, ब्रिटेन जो करीबन 47 ईयर से, जस्ट अ मिनट, यस 47 ईयर से यूरोप के साथ जुड़ा हुआ था, ये जब डिसीजन ले लिया, सो दे वर वेरी हैप्पी, ओके, दे स्टार्टेड सम काइंड ऑफ सेलिब्रेशन. सिमिलरली पाकिस्तान सर्वाइव्ड FATF का ब्लैकलिस्ट होने से सर्वाइव कर गया, सो दिस इज स्टिल इन दी ग्रे लिस्ट. किसकी मदद से पाकिस्तान सर्वाइव कर गया? चाइना. व्हाट इज FATF? फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स. फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स बोलते हैं इसको, दैट इज पाकिस्तान, FATF, ठीक है. उन्होंने FATF ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखा. क्या करते हैं ये लोग? प्राइमरली FATF ये देखते हैं कि भाई जो लोग मनी लॉन्डरिंग में काम करता है, ठीक है, भाई मनी लॉन्डरिंग का काम करना, टेररिस्ट फाइनेंसिंग में काम करना, ठीक है, इन सभी चीजों से मुक्ति मिलनी चाहिए भैया. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ओके. तो FATF कंट्रीज को अलग अलग तरीके के, ठीक है, इनसे लिस्ट में रखते हैं. ब्लैक लिस्ट करेंगे तो प्रॉब्लम होगा. दिस इज वेरी प्रॉब्लम. प्रॉब्लम क्या होगा? लोन मिलेगी नहीं बहुत अच्छी तरीके से. आपको याद होगा पाकिस्तान को UAE ने भी लोन देने से मना कर दिया. वेरी गुड. हैप्पी न्यू ईयर अनन्या शंकर. fun hub.com, आपको भी हैप्पी न्यू ईयर है दोस्तों. सब लोगों को हैप्पी न्यू ईयर है दोस्तों, ठीक है, चलिए, ग्रेट. सिमिलरली इन USA, इन लॉस एंजलिस, इन USA लॉस एंजलिस, द फर्स्ट विवेकानंद योग यूनिवर्सिटी, द न्यू यूनिवर्सिटी स्टार्टेड कॉल्ड विवेकानंद योग यूनिवर्सिटी. ओके, दिस इज व्हाट दे स्टार्टेड. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. सिमिलरली इसी समय पे वापस, लेकिन से जलवायु परिवर्तन, क्लाइमेट चेंज की वजह से काफी दिक्कतें हुई, ठीक है, क्लाइमेट चेंज रिलेटेड. दोस्तों ये ध्यान रखिएगा, ये हमारी थीम का पार्ट रहेगा. जिस तरीके से हमने अलग अलग, ठीक है, से जो क्लाइमेट चेंज के बारे में बातें करी जनवरी महीने में, इस समय पे भी क्लाइमेट चेंज के इश्यूज के ऊपर अगर हम बात करें, सो ब्रिटेन वंस अगेन गॉट अनदर साइक्लोन विच इज नोन एज डेनिस. ओके, डेनिस साइक्लोन, दैट इज अ प्रॉब्लम. ओके, मिसिसिपी गॉट अ ह्यूज फ्लड. यू नो मिसिसिपी, मिसिसिपी, ओके, ह्यूज फ्लड. मिसिसिपी इज अ वेरी इंपॉर्टेंट रिवर इन अमेरिका. ओके, ह्यूज फ्लड, ठीक है, ऐसा मान सकते हैं कि करीबन 37 ईयर में इतना बड़ा फ्लड नहीं आया है. दैट इज व्हाट हैपन एट मिसिसिपी, व्हिच इज अ बिग प्रॉब्लम दोस्तों, ठीक है. एंड एट द सेम टाइम इन USA देयर वाज अ ह्यूज स्नोफॉल, ठीक है, 84 ईयर का वर्ल्ड रिकॉर्ड हुआ. एंड सिमिलरली इफ यू टॉक अबाउट इराक, दोस्तों इराक में 100 सालों में, ठीक है, सिर्फ दो बार, 100 सालों में सिर्फ दो बार, ठीक है, इसने स्नोफॉल हुआ. वंस इट टुक प्लेस इन 2008 एंड नाउ इट टुक इन 2020. दिस इज, यू कैन से, स्नोफॉल ट्वाइस, सिर्फ दो बार स्नोफॉल हुआ है, ठीक है, इन इराक. आप समझ सकते हैं इराक एक बहुत गर्म प्रदेश है, फिर भी वहां पर दिक्कतें हुई. ओके, सो दिस इज हैपन इन फेब्रुआरी. सिमिलरली इफ यू टॉक अबाउट, यू कैन से, मार्च सिनारियो. नाउ दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग दोस्तों, ये समझना बहुत जरूरी है दैट हाउ द मार्च 2020 टुक अ डिफरेंट शेप. दोस्तों मार्च 2020, इट ऑल स्टार्टेड विथ रशिया. रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन जी, ठीक है, उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज किया सो दैट ही विल रिमेन, यू कैन से, प्रेसिडेंट टिल 2036. So, the constitutional changes in Russia led that Putin can remain president till 2036. This is huge. Okay, this is very huge. Okay, similarly, उसी समय पे USA और तालिबान के बीच में, USA और तालिबान के बीच में पीस एग्रीमेंट हुआ. क्या एग्रीमेंट हुआ दोस्तों? इट इज अ पीस एग्रीमेंट. आप समझिए, दिस इज अबाउट अफगानिस्तान. दोस्तों अफगानिस्तान में USA
ऑलरेडी एंटर कर चुका है, यस नो, यूएसए ऑलरेडी एंटर कर चुका है। तालिबान हालांकि एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, यूएसए ने उस टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के साथ ये एग्रीमेंट किया। दिस इज वेरी यूनिक, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ओके। और उसी समय पे जब ये एग्रीमेंट हो गया, ऑन द वेरी नेक्स्ट डे, ओके, तालिबान से मेड एन अटैक और जहां पे 25 सोल्जर्स की मौत हुई, ओके, ठीक है। सिमिलरली इन मलेशिया, ठीक है, दी फॉर्मर होम मिनिस्टर से मोपुद्दीन यासीन बिकेम द प्राइम मिनिस्टर, ओके, ठीक है। यस, नाटो ट्रूप्स है अफगानिस्तान में, बिल्कुल सही बात है, नाटो ट्रूप्स आर देयर इन अफगानिस्तान, मलेशिया के, ठीक है, मोपुद्दीन यासीन, ओके, मोपुद्दीन यासीन बिकेम द पीएम। द प्रॉब्लम वॉज, महातीर मोहम्मद है ना, महातीर मोहम्मद वॉज वन ऑफ द ओल्डेस्ट पीएम ऑफ मलेशिया, पर उनको निकाल दिया और मोहम्मद यासीन बिकेम द पीएम इन मलेशिया। काफी ज्यादा डिस्प्यूट हो रहा था उनके बीच में, ठीक है, ये बड़ी परेशानी हुई। एंड सिमिलरली इन यूक्रेन, यू नो यूक्रेन, यूक्रेन का एक एरिया क्रीमिया जो रशिया अपने हाथ में लेना चाहती है, यस नो, ग्रेट, ठीक है, यस, प्रिज्म मेहता विल बी डूइंग दैट, हाउ टू, यू कैन से, फिल द क्लैट एग्जाम एप्लीकेशन फॉर्म। अभी तक सुबह तक तो उन्होंने एप्लीकेशन का प्रोसेस चालू नहीं किया था ऑन देयर वेबसाइट, ओके, सो वंस इट विल बी देयर वी विल अपडेट इट, ओके। यूक्रेन, यूक्रेन के प्रेसिडेंट व्लादिमीर, ठीक है, येलेंस्की, ठीक है, व्लादिमीर येलेंस्की ने पूरे के पूरे मंत्रिमंडल को डिसॉल्व कर दिया, ठीक है, डिसॉल्यूशन ऑफ पार्लियामेंट का डिसीजन ले लिया उन्होंने, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, ये बिल्कुल याद रखिएगा, ये सब चीजें कनेक्ट करनी पड़ेगी। ये सेशन में मैं आपको ऐसी छोटी छोटी चीजें बताऊंगा जो आपको एग्जाम में बिल्कुल मदद कर लेगी, आपको दो तीन बार, ठीक है, इसको रिपीट करना पड़ेगा, अगर आपने रिपीट कर दिया, बिलीव मी, आपको एग्जाम में कोई भी एंगल से मिक्स करके जो जो भी चीजें बताई जाएगी आप आसानी से कर पाओगे, ठीक है। टोक्यो ओलंपिक्स, गॉट कैंसल्ड, ठीक है, उसको कैंसल कर दिया ड्यू टू कोरोना, पेंडेमिक, ओके। आई एम श्योर एवरी वन ऑफ यू आर अवेयर अबाउट दिस न्यूज, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है, ये बहुत जरूरी थी, ओके। एट द सेम टाइम अगर हम बात करें चिले में, उस समय पे क्लाइमेट चेंज का वहां पे मीटिंग होने वाला था, पर लोगों ने प्रोटेस्ट करना चालू कर दिया चिले में। ध्यान रखना दोस्तों, चिले में सबसे ज्यादा लिथियम मिलता है, लिथियम, इट इज अ लाइटेस्ट मेटल, ये सबसे ज्यादा वहां पे मिलता है, ओके, ओके। सो चिले में प्रोटेस्ट हुआ, वहां पे क्लाइमेट चेंज की समिट होने वाली थी, ओके, जिसको फाइनली दे हैड टू शिफ्ट टू स्पेन मैड्रिड में, ओके। चिले में लोगों ने प्रोटेस्ट किया, किस बात का प्रोटेस्ट था, ठीक है, वहां पे मेट्रो के प्राइसेस बढ़ा दिए गए थे, ठीक है, सो पीपल वर नॉट हैप्पी, क्योंकि वहां पे महंगाई बहुत बढ़ रही थी, ये सुनो, सो दिस इज हैपन इन चिले, चिले में ये हुआ, तो भैया स्पेन में क्या हुआ, ओके, सो दोस्तों यहाँ पे स्पेन में भी इसी तरीके की लड़ाइयां चालू हुई, ठीक है, स्पेन में उस समय पे पर्पल ड्रेस कोड में, पर्पल, ठीक है, ड्रेस कोड में विमेन स्टार्टेड टू अपोज फॉर देयर राइट्स, ओके, स्पेन में विमेन राइट्स के लिए पर्पल ड्रेस कोड में लड़ाइयां हुई, ओके। सिमिलरली पाकिस्तान में विमेन ने, ठीक है, कुछ प्रोटेस्ट करना चालू किया, पहली बार पाकिस्तान में, ठीक है, उन्होंने बोला माई बॉडी माई फ्रीडम, ठीक है, ये बहुत बड़ी बात है दोस्तों, पाकिस्तान जैसे देश के अंदर विमेन आर डिमांडिंग सच काइंड ऑफ थिंग विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, ओके, माई बॉडी, ठीक है, माई फ्रीडम, वेरी गुड। भाभी का बता रहे कुछ, ठीक है, टोक्यो ओलंपिक 1940 में भी नहीं हुआ था, बिल्कुल वर्ल्ड वॉर टू की वजह से, वेरी गुड। स्नेहा गुप्ता बोलते हैं नेक्स्ट विल बी इन ग्लासगो, वेरी गुड स्नेहा गुप्ता,
आई एम वेरी हैप्पी स्नेहा भाविका यू आर वंडरफुल आप लोग बहुत मेहनत कर रहे हो और आपको बहुत सारी चीजें याद है ओके दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पाकिस्तान का ये चीज याद रखना सिमिलरली फ्रांस में भी विमेन ने प्रोटेस्ट किया ठीक है फ्रांस में विमेन प्रोटेस्टेड अगेंस्ट सरोगेसी ओके सो दे सेड ठीक है अवर वूम्ब इज नॉट फॉर रेंट ठीक है ये विमेन का अपना एक प्रोटेस्ट चालू हुआ वेरी इंपॉर्टेंट ओके दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड बिजनेस एंगल से अगर हम बात करें सो बिल गेट्स ये एक न्यूज दूसरी तीसरी ओके बिल गेट्स रिजाइंड फ्रॉम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ऑफ माइक्रोसॉफ्ट ओके सो बिल्कुल याद रखिएगा दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट ओके इज अ 64 ईयर चैप ओके तो इन्होंने एक महत्वपूर्ण एक ऐसा डिसीजन लिया एंड ही लेफ्ट फ्रॉम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स सो नाउ माइक्रोसॉफ्ट इज विदाउट बिल गेट्स एंड डूइंग वंडरफुली वेल है ना काफी नई दुनिया में काम कर रही है लोग ठीक है एंड नाउ वी आर इन अप्रैल 2020 ओके सो माय डियर फ्रेंड्स बिल्कुल ये सब छोटी छोटी चीजें याद रखिएगा दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट ड्यूरिंग दिस कोरोना टाइम साउथ कोरिया बिकेम द फर्स्ट कंट्री टू कंडक्ट इलेक्शंस दोस्तों यहाँ पे इलेक्शंस कराए गए ओके और 16 इयर्स के बाद इट इज ह्यूज टर्नआउट 62.6% पीपल केम आउट ओके सो दिस इज ह्यूज टर्नआउट ओके दिस इज ह्यूज टर्नआउट 16 सालों में पहली बार हुआ ठीक है वेरी गुड दोस्तों है ना सिमिलरली यू कैन से आईएसएस इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से 200 दिनों के बाद यू कैन से 3 एस्ट्रोनॉट्स केम बैक ओके 3 एस्ट्रोनॉट्स ठीक है एस्ट्रोनॉट्स एक्सट्रीमली सॉरी है ना 3 एस्ट्रोनॉट्स रिटर्न्ड वेरी ह्यूज ओके वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम दोस्तों ये बिल्कुल पता होना चाहिए ठीक है 50th अर्थ डे सेलिब्रेट किया गया अर्थ डे 50th अर्थ डे वॉज सेलिब्रेटेड इन दिस अप्रैल 2020 डू यू नो द डे ओके अगर आपको डेट पता हो अर्थ डे की प्लीज बताइए ठीक है दिस इज योर यू कैन से वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ओके ठीक है सिमिलरली टॉम एंड जेरी बनाने वाले टॉम एंड जेरी यू कैन से बनाने वाले मिस्टर जीन यू कैन से डाइच ओके मिस्टर जीन डाइच की डेथ हुई ओके ही डाइड ओके दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट 95 ईयर के थे ओके उन्होंने बहुत अच्छे अच्छे कार्टून बनाए थे और इसी समय पे जब ये सब जगह पर लॉकडाउन लगना चालू हुआ तो जूम नाम की कंपनी कहां से कहां निकल गई ठीक है उन्होंने सोचा नहीं था कि उनके साथ दुनिया ऐसी बनेगी ओके ठीक है सो जूम के फाउंडर मिस्टर एरिक क्या नाम था उनका एरिक युआन यस एरिक युआन ठीक है हिज यू कैन से नेट वेल्थ इंक्रीज्ड बाय यू कैन से लॉट ऑफ परसेंटेज 49,000 करोड़ इज अ न्यू वेल्थ ओके आई थिंक दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट ओके ठीक है सिमिलरली थाईलैंड में लॉकडाउन हुआ और वहां पे थाईलैंड ड्यू टू लॉकडाउन मोबाइल डेटा को उन्होंने फ्री कर दिया ड्यू टू लॉकडाउन मोबाइल डेटा वॉज फ्री पॉसिबली द फर्स्ट कंट्री टू डू दिस ओके पॉसिबली फर्स्ट कंट्री टू डू दिस ओके और यहां पे यूएस क्रूड ऑयल के प्राइसेस ठीक है आर गोइंग डाउन सो मच कि फ्यूचर्स मार्केट में उसका वैल्यू नेगेटिव जाने लगा ठीक है नेगेटिव जाने लगा इट रीच्ड टू यू कैन से $37.63 ठीक है कितना पहुंचा सबसे नीचे 37.63 का भाव पहुंच गया यूएस बैरल का ठीक है दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट और यूट्यूब के ठीक है YouTube completed 15 years, ठीक है इन अप्रैल 2020 और उस समय पे उन्होंने बताया उनका फर्स्ट वीडियो YouTube का फर्स्ट वीडियो था यू कैन से
me at the zoo. Me at the zoo. That was the first video of some around 18 seconds. Very good. Okay, Sneha Gupta ji, very good. 22nd April, Earth Day. Tanya Sultana, bahut achha bataya aapne. Very good. We go to next month. This was April. Now we go to May month. ठीक है, अब पूरा वर्ल्ड एक तरीके से लॉकडाउन में था, तो बहुत सारी न्यूज तो मई महीने में नहीं थी. ठीक है, बट एक न्यूज जिसने पूरे वर्ल्ड को हल्ला कर दिया, दैट वाज यूएसए का एक ब्लैक पर्सन. ठीक है, मिस्टर जॉर्ज फ्लॉयड. ठीक है, जॉर्ज फ्लॉयड, सॉरी मैंने गलत लिखा. ओके, जॉर्ज फ्लॉयड, उनकी ठीक है से मतलब डेथ हो गई खुलेआम. उनको 14 से 15 मिनट के लिए है ना उनके गले पे पैर रखकर एक पॉलिटिशियन मतलब एक पुलिस ऑफिसर बैठा था, जिसकी वजह से ये दिक्कतें हो गई. यस नो, सो दिस हैज प्रॉब्लम. ओके, दिस हैज क्रिएटेड प्रॉब्लम. ही वाज फ्रॉम मिनियापोलिस, बिल्कुल सही बात है. एंड वहां से ब्लैक लाइव्स मैटर्स, ब्लैक लाइव्स मैटर्स ठीक है करके दुनिया चालू हुई. ठीक है, काफी दिक्कत आई दोस्तों है ना, और सब जगह पे इसके बारे में हल्ला चालू होने लगा. दे स्टार्टेड टू वर्क, यू कैन से लॉट ऑफ प्रॉब्लम क्रिएटेड. ओके, चाइना ने इस समय पे ठीक है अपना डिफेंस बजट बढ़ा दिया. ठीक है, डिफेंस बजट वाज इंक्रीज्ड बाय 6.6% एंड नाउ दे आर पुटिंग यू कैन से 13.61 lakh crore is what the kind of money they are going to put, you can say, there. Okay, so this is how the idea is. And similarly, China ne Mount Everest ka, you can say, height ko 4 meter se kam kiya. Theek hai? And the new height is 8,844.13 meters of new height is what they established. Okay, this is a new height. Okay, great. ठीक है, very good. विधि महाजन बोलते हैं सिप्री रेटिंग ऑन चाइना. विधि जी, सिप्री रेटिंग के मुताबिक अगर हम बात करें तो सबसे ज्यादा अगर हाईएस्ट कोई डिफेंस में एक मतलब इंपोर्ट करता है, सो दैट इज सऊदी अरेबिया. ओके, ठीक है, नंबर वन इज सऊदी अरेबिया एंड नंबर टू इज इंडिया. ओके, दिस इज इन टर्म्स ऑफ इंपोर्ट्स. ओके, सो बिल्कुल याद रखिएगा इस बात को. वी गो टू दी यू कैन से नेक्स्ट मंथ व्हिच इज कॉल्ड यू कैन से जून मंथ. ठीक है, जून 2020. नाउ व्हाट हैपेंड इन दिस जून 2020 माय डियर फ्रेंड. ठीक है, ध्यान रखिए, वापस इन यूएसए जॉर्ज फ्लॉयड की वाइफ यू कैन से रॉक्सी एंड उनकी डॉटर यू कैन से जीवाना, उन्होंने सब लोगों को शांति रखने का यू कैन से एक बहुत बड़ी मुहिम लगाई उन्होंने कि भाई लोग वायलेंस बंद करें और पीस को आगे बढ़ाए. और उन्होंने बोला ह्यूमैनिटी से बड़ा कोई धर्म नहीं है. ठीक है, ह्यूमैनिटी से बड़ा कोई धर्म नहीं है. व्हाइट्स और ब्लैक्स के बीच में जो लड़ाइयां चाली हुई, ठीक है, उसने बहुत बड़ा शेप लिया, नॉट जस्ट इन यूएसए बट इवन इन द यूरोप. इट ऑल स्टार्टेड एंड स्टैच्यू ब्रेकिंग. ठीक है, स्टैच्यू ब्रेकिंग एक्टिविटीज स्टार्टेड. इनफैक्ट उन्होंने कोलंबस की स्टैच्यू को पूरा तोड़ दिया है ना, गांधी जी के स्टैच्यू के ऊपर परेशानी होना चालू हुई. ठीक है, फ्रांस में भी स्टैच्यू टूटना चालू हो गए. सो काफी दिक्कतें हुई दोस्तों ये स्टैच्यू ब्रेकिंग एक्टिविटी. ओके, सो कोलंबस, गांधी जी, ठीक है, उनके स्टैच्यू बहुत इंपॉर्टेंट है. ठीक है, नेपाल ने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पास किया. ठीक है, सेकेंड अमेंडमेंट उन्होंने पास किया. इस अमेंडमेंट के द्वारा, ठीक है, इंडिया की तरफ से जो लिपू लेक है, ओके, लिपू लेक है और काला पानी है, ठीक है, उसको उन्होंने अपने एरिया में गिनाया. नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, ठीक है, ये काफी दिक्कत हुई नेपाल सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट. ठीक है, और यहां पे उन्होंने लिपू लेक और काला पानी को अपने मैप में बताया. दिस इज अ न्यू मैप दे पब्लिश्ड. ओके, वेरी फ्यू पार्ट्स ऑफ इंडिया यू कैन से वाज शोन इन नेपाल. ठीक है,
shown in Nepal. This is how it all started. Okay, great, dosto. ये बहुत important बात रही. Okay, at the same time, उस समय पे अगर हम बात करें तो USA ने एक और चीज करी. उन्होंने H-1B वीजा के ऊपर बहुत ज्यादा restrictions लगा दिए. ठीक है, बहुत ज्यादा restrictions लगा दिए. Yes, लिंपुधारा, बिल्कुल स्नेहा गुप्ता, लिपुलेख, काला पानी एंड लिंपुधारा. ओके, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. H-1B वीजा पे उन्होंने रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए गए. ठीक है, कैलिफोर्निया में आग लगी. कैलिफोर्निया आपको याद होना चाहिए, कैलिफोर्निया से. ठीक है, हम ये कमला हैरिस जी आते हैं, कमला हैरिस जो नए इगेन से वाइस प्रेसिडेंट बने हैं. ठीक है, शी इज कमिंग फ्रॉम कैलिफोर्निया और वहां पे इगेन से वाइल्ड फायर, ह्यूज वाइल्ड फायर. ठीक है, जिसने करीबन इगेन से 9000 एकड़ एरिया में सब बर्बादी कर दी दोस्तों. ठीक है ना, सब बर्बादी कर दी. और फ्रांस में उस समय पे काफी बारिश हुई, फ्रांस गॉट ह्यूज फ्लड. ओके, काफी ज्यादा फ्लड आया फ्रांस में. ओके, सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, चलिए ग्रेट दोस्तों. केपी शर्मा ओली ब्रॉट द अमेंडमेंट, वेरी गुड स्नेहा, दिस इज वंडरफुल. आप जैसे स्टूडेंट्स जब इतनी अच्छी मेहनत करते हैं, सो दिस गिव्स अस मोटिवेशन कि हम आपके लिए और मेहनत करें. वेरी गुड स्नेहा, आप करते चलिए, ये जो आप मेहनत कर रहे हो बहुत अच्छी बात है. ठीक है, चलिए ग्रेट. नाउ वी गो टू जुलाई मंथ. नाउ जुलाई में वी गॉट गुड न्यूज. ठीक है, जुलाई केम विद अ गुड न्यूज वेरिन फॉर द फर्स्ट टाइम ब्रिटेन की ऑक्सफर्ड यूनिवर्सिटी. ठीक है, ब्रिटेन की ऑक्सफर्ड यूनिवर्सिटी ने जो कोरोना वैक्सीन, ठीक है, के बारे में अप्रूव, मतलब एक तरीके से सफलता हासिल करी. दे गॉट सक्सेस इन कोरोना वैक्सीन. ओके, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहा दोस्तों. कोरोना वैक्सीन ढूंढने में ऑक्सफर्ड यूनिवर्सिटी को बिल्कुल मदद मिली दोस्तों, ये बिल्कुल ध्यान रखिएगा, दिस इज वेरी क्रूशियल. ओके, इसके साथ साथ बिल्कुल याद रखिएगा. ठीक है, मार्स मिशंस, अलग अलग देशों ने मार्स पे मिशन चालू किए, जिसमें UAE ने अपना होप मिशन किया, चाइना ने, ठीक है, इगेन से तियानवेन करके मिशन चालू किया, मतलब वो सक्सेसफुल भी हुआ. और इगेन से USA ने परसिवरेंस, ठीक है, करके अपना मिशन चालू किया, परसिवरेंस. ओके, सो ये मिशन है दोस्तों, मार्स मिशंस. ठीक है, दे आर वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, सो बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों. ठीक है, विधि महाजन, एस्ट्राजेनेका इज कनेक्टेड टू ऑक्सफर्ड यूनिवर्सिटी, इज इट, आर यू श्योर अबाउट इट? चलिए ग्रेट, आगे बढ़ते हैं. एंड देन वी टॉक अबाउट फ्यू अदर क्लाइमेट चेंज रिलेटेड सिनारियो. ओके, सो जापान में भयानक फ्लड आया, इतना बड़ा फ्लड जापान में करीबन पिछले कुछ सालों में नहीं आया था, वहां पे काफी ज्यादा दिक्कतें हुई. म्यांमार, लेकिन से म्यांमार में डायमंड का जो एक लेकिन से वैली था, वहां पे प्रॉब्लम हुआ था. ठीक है, ओके ओके, सो डायमंड के यहाँ डायमंड वाला जो एक बड़ा सा खान था, वहां पे पूरा का पूरा है ना तहस नहस हो गया और करीबन 113 लोगों की मौत हुई. ओके, ठीक है, सो दिस इज वेरी क्रूशियल. नेपाल में पूर आया, नेपाल, इंडोनेशिया, साउथ कोरिया, ठीक है, सब जगह पे पूर आया. ओके, फ्लड आया, फ्लड कहां कहां पर आया? जापान, नेपाल, इंडोनेशिया, काफी दिक्कतें हुई दोस्तों. ठीक है, तो ये दिक्कतें हुई जुलाई में. कमिंग टू अगस्त, ठीक है, नाउ दिस अगस्त 2020 बिकेम वेरी क्रूशियल टाइम. यहां पे हम वापस शुरू करते हैं जापान से. जापान के प्राइम मिनिस्टर शिंजो आबे, जापान के प्राइम मिनिस्टर मिस्टर शिंजो आबे, ठीक है, ही रिजाइंड ड्यू टू हेल्थ इश्यू, ही रिजाइंड ड्यू टू हेल्थ इश्यूज. सो दोस्तों, ओके, बताइए हु इज द न्यू पीएम ऑफ जापान? बताइए दोस्तों, हु इज द न्यू पीएम ऑफ जापान? ये आपका क्वेश्चन मार्क है, होमवर्क है. ओके, ये आपको बताना है दोस्तों, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट.
ठीक है ओके. सिमिलरली इफ यू टॉक अबाउट न्यूजीलैंड में, न्यूजीलैंड में एक कोई भाई साहब थे ब्रेंटन टेरेंट, याद होगा आपको ब्रेंटन टेरेंट ने, ठीक है मस्जिदों के ऊपर, ठीक है मॉस्क पे अटैक किए थे और उस अटैक में कुछ लोगों की मौत हो गई थी, ठीक है, और इसकी वजह से इनको लाइफ इंप्रिजनमेंट का आरोप दिया गया, ठीक है उनको पेनल्टी लगाई, उनको पनिशमेंट मिला लाइफ इंप्रिजनमेंट का. ओके दिस इज अ पनिशमेंट फॉर ब्रेंटन टेरेंट इन न्यूजीलैंड. ओके न्यूजीलैंड में जेसिंडा आर्डेन, ओके जेसिंडा आर्डेन, वेरी गुड स्नेहा, ठीक है योशिदे सुगा, वेरी गुड योशिदे सुगा, जेसिंडा, ओके दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, जेसिंडा आर्डेन, ठीक है सेकेंड टाइम पीएम, शी वॉज इलेक्टेड सेकेंड टाइम, ओके शी वॉज इलेक्टेड फॉर सेकेंड टाइम, ओके इन न्यूजीलैंड कंटिन्यूअसली फॉर सेकेंड टाइम इस तरीके से जीत के आना, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके वेरी गुड. ओके दैट इज अबाउट न्यूजीलैंड. ओके उसके अलावा अगर हम बात करें तो इनसे उस समय पे लेबनान में, लेबनान का कैपिटल बैरूत, ठीक है एक बहुत बड़ा ब्लास्ट हुआ, ठीक है विच इज ड्यू टू एमोनिया, एमोनिया की वजह से ब्लास्ट हुआ, ठीक है जहां पे करीबन 200 से ज्यादा लोगों की मौत हुई. ओके ह्यूज ब्लास्ट, 200 से ज्यादा लोगों की मौत हुई, 5000 से ज्यादा लोग इंजर्ड हुए एंड सम अराउंड 35,000 करोड़ से भी ज्यादा से पैसों का नुकसान हुआ, ठीक है 35,000 करोड़ लॉस्ट, ह्यूज बहुत बड़ी बात है दोस्तों, और इसीलिए 2 वीक्स का इमरजेंसी घोषित करना पड़ा, 2 वीक्स इमरजेंसी इन लेबनान, ठीक है वेरी ह्यूज. ओके ठीक है दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, ये बहुत जरूरी है, आपको पता होना चाहिए कि इस तरीके से कहानी वहां पे बनी. ओके चलिए ग्रेट. सिमिलरली इफ यू टॉक अबाउट पाकिस्तान, ठीक है पाकिस्तान ने, ओके यस विधि महाजन, यू कैन से दिस हाजिया सोफिया एंड कोरा म्यूजियम के लिए वहां पे लड़ाइयां चालू हुई, बिल्कुल सही बात है ना. इनफैक्ट टर्की ने ये दोनों जो म्यूजियम थे उसको मॉस्क में कन्वर्ट करने की बात करी, बिल्कुल पाकिस्तान 27 सालों के बाद उन्होंने दाऊद इब्राहिम को, दाऊद इब्राहिम को उन्होंने टेररिस्ट घोषित किया. ओके फॉर द फर्स्ट टाइम दे डिक्लेयर्ड, यू कैन से ही वाज डिक्लेयर्ड एज अ टेररिस्ट. आप समझिए जब उनका फरवरी में है ना, जब उन्होंने बोला था कि भैया एफएटीएफ ने बोल दिया कि भई आप लोगों को घोषित करना पड़ेगा कि कौन कौन टेररिस्ट है, ठीक है तो ये पूरे वर्ल्ड में बदनामी से बचने के लिए उन्होंने 88 लोगों को, यू कैन से 88 पीपल वर टर्म्ड एज टेररिस्ट इन पाकिस्तान, ताकि एफएटीएफ के साथ पंगा ना हो जाए. ओके और सिमिलरली यू कैन से इजराइल एंड यूएई के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ, ठीक है विच इज नोन एज पीस एग्रीमेंट. ओके ये पीस एग्रीमेंट हुआ जो बहुत महत्वपूर्ण होने लगा. ओके इज दिस कंफर्टेबल टू एवरीवन? यस ठीक है रिसेप तैयब अर्दवान, ठीक है ही इज इंटरेस्टेड टू कन्वर्ट दैट इनटू मॉस्क. ओके दैट्स अ नेशनलिस्ट गवर्नमेंट एंड दे आर डूइंग इट. सो इसराइल और यूएई के बीच में एग्रीमेंट हुआ, पीस एग्रीमेंट, एंड यूएसए वॉज अ मीडिएटर, यूएसए वॉज अ मीडिएटर. ओके चलिए ग्रेट. सो दैट वॉज अबाउट ऑगस्ट. लेट्स टॉक अबाउट सेप्टेम्बर. ओके नाउ दैट वॉज अ वेरी क्रूशियल टाइम पीरियड सेप्टेम्बर. इंडिया में बहुत सारे केसेस होने लगे और बहुत सारे लोगों की मौत होने लगी, बिल्कुल अब्राहम एकॉर्ड ब्रोकर्ड बाई यूएसए, वेरी गुड स्नेहा जी बहुत अच्छी बात कर रहे हो आप. ओके कैलिफोर्निया वंस अगेन वॉज इन द न्यूज, कैलिफोर्निया वॉज इन द न्यूज बिकॉज ऑफ यू कैन से 41 ईयर का यू कैन से रिकॉर्ड ऑफ हैविंग हाईएस्ट टेम्परेचर ऑफ 47 डिग्री सेंटीग्रेड. ठीक है वो इतना बड़ा रिकॉर्ड उन्होंने तोड़ा, ठीक है ओके और पर्यावरण के लिए, ठीक है क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए
बहुत सारी जगह पे यू कैन से प्रोटेस्ट होने लगे. फॉर द फर्स्ट टाइम इंटरनेशनल क्लीन एयर डे फॉर ब्लू स्काई ओके वॉज सेलिब्रेटेड फर्स्ट टाइम. ओके प्लीज वो डेट बताइए कौन सी डेट थी. ठीक है, ये आपका होमवर्क का सवाल है दोस्तों. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है. ओके, इज दिस कंफर्टेबल टू एवरीवन? वेरी गुड दोस्तों. ठीक है, ओके. यूएन की 75 ईयर कंप्लीट हुए दोस्तों, 75th एनिवर्सरी ऑफ यूएनए. ओके, यूएन यूनाइटेड नेशंस 75th एनिवर्सरी. ओके, सो डेट बताइए दोस्तों इसकी भी, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, चलिए ग्रेट दोस्तों, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. 100 से भी ज्यादा लेकिन से देशों के हेड्स ने इस समय पे बहुत मजेदार सा लेकिन से स्पीच दिया. सिमिलरली बहरीन एंड इजराइल के बीच में पीस एग्रीमेंट हुआ दोस्तों. ठीक है, बहरीन और इजराइल के बीच में पीस एग्रीमेंट हुआ. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टाइम पीरियड दोस्तों. इसराइल के साथ सब लोग शांति की से संभावना पैदा कर रहे हैं. पैलेस्टाइन वॉज नॉट हैप्पी अबाउट इट. ओके, पैलेस्टाइन वॉज नॉट वेरी हैप्पी अबाउट इट. इस समय पे आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में लड़ाइयां चालू हुई. आर्मेनिया एंड अजरबैजान, ठीक है, के बीच में वॉर चालू हो गई फॉर अ प्लेस कॉल्ड नागार्नो काराबाख. नागार्नो काराबाख के लिए ये लड़ाइयां चालू हो गई. यहां पे इनफैक्ट रशिया अजरबैजान को मदद कर रहा था, आर्मेनिया को टर्की मदद कर रहा था. तो एक तरीके से देखे तो ये लोग लड़ाई कर रहे थे. ठीक है, दिस वॉज अ फाइट हैपनिंग बिटवीन दिस टू कंट्रीज, नागार्नो काराबाख. वेरी गुड. ठीक है, विधि महाजन, इट इज यू कैन से 24th अक्टूबर. वेरी गुड, दिस इज 8th सेप्टेंबर. वेरी गुड, 8th सेप्टेंबर. ओके, सो ये लड़ाई हुई. ऑस्ट्रेलियन यूनिवर्सिटी में पहली बार, ऑस्ट्रेलिया में फर्स्ट टाइम, बिल्कुल ध्यान रखना, फर्स्ट टाइम यू कैन से एक बायोनिक आई बनाने की शुरुआत हुई. बायोनिक आई, आंख बनी दोस्तों. बहुत मजेदार सी चीज डेवलप हुई. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहा. और बिल गेट्स के पिताजी, ही वाज अ लॉयर, बिल गेट्स के पिताजी हेनरी गेट्स, ठीक है, हेनरी गेट्स की डेथ हुई. ही वाज अ यू कैन से लॉयर हेनरी गेट्स, ठीक है, ही डाइड. ओके, सो बिल्कुल याद रखना, उस समय पे क्रिकेटर डीन जॉन्स की भी यू कैन से मौत हुई. ठीक है, डीन जॉन्स अगर आपको पता हो, ही वाज अ वेरी फेमस क्रिकेटर. October 2020 ही वाज फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया. ठीक है, नाउ अक्टूबर वाज ऑल अबाउट यू कैन से इलेक्शन कैंपेनिंग इन यूएसए. सभी जगह पे सिर्फ यूएसए इलेक्शन कैंपेन छपता रहा था. दैट वाज वेरी इंपॉर्टेंट. नोबेल प्राइजेस बताए गए दोस्तों. नोबेल प्राइजेस इस समय पे डिक्लेयर होते हैं दोस्तों, नोबेल प्राइजेस. ठीक है, ओके, 120 ईयर के इतिहास में पहली बार यू कैन से वर्ल्ड फूड प्रोग्राम गॉट द पीस प्राइज. ओके, कितने देशों में काम करते हैं? 88 कंट्रीज में काम करते हैं ये लोग. ठीक है, एंड दे आर प्रोवाइडिंग यू कैन से फूड टू 9.8 करोड़ लोगों तक ये खाना यू कैन से बनाकर देते हैं. दैट इज अ पीस प्राइज. ठीक है, सिमिलरली फॉर केमिस्ट्री का प्राइज इज गिवन टू यू कैन से टू फीमेल्स. ठीक है, दैट इज यू कैन से वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों. इन द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ नोबेल प्राइजेस, फॉर द फर्स्ट टाइम ये टू फीमेल्स को मिला है दोस्तों. दो फीमेल है, एक इमैनुअल शार्ट पेनियार दैट इज फ्रॉम फ्रांस एंड अमेरिका से है, जेनिफर दुद. ओके, सो दैट इज हाउ द आइडिया इज. फॉर मेडिसिन यू कैन से इट इज गिवन टू ऑल्टर एंड यूटन, दो लोगों को मिला. ठीक है, ऑल्टर यूटन अमेरिका के और राइस फ्रॉम ब्रिटेन. ओके, सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ऑल्टर
and U-turn and rise. Okay. Similarly, for physics, it is given to, you can say, Reinhard of Germany, Reinhard of Germany, and you can say Ephria from America, and you can say a lady called Roser Penn. Okay, this is very important. Okay, so Nobel Prizes hue dosto, theek hai. Okay, similarly, इसी समय पे है ना काफी ज्यादा दिक्कतें होने लगी दोस्तों. एक सबसे बड़ी परेशानी हुई उस समय पे जहां पे दिक्कत होने लगी. अच्छा, इकोनॉमिक्स का मैं बताना भूल गया, ठीक है, और लिटरेचर का मैं बताना भूल गया, ठीक है. लिटरेचर इज गिवन टू ग्लुक, ओके, और इकोनॉमिक्स का तीन लोगों को मिला. बिल्कुल सही बात है, लुई ग्लुक इज फॉर लिटरेचर. ओके, ठीक है, चलिए, ग्रेट. सिमिलरली फ्रांस में, फ्रांस का जो सेक्युलरिज्म है दोस्तों, उसका नाम है लाइसिटी. ओके, दैट इज कॉल्ड सेक्युलरिज्म ऑफ फ्रांस. और वहां पे सैमुअल पैटी की हत्या करी गई. ही वाज अ टीचर, ठीक है, उसको बीहेड किया गया क्योंकि वहां पे मोहम्मद पैगंबर का है ना, मोहम्मद पैगंबर का कार्टून ड्रॉ किया गया था, ठीक है. और वो कार्टून किसमें ड्रॉ किया गया था, कौन से मैगजीन में ड्रॉ किया गया था दोस्तों, ठीक है, आपको याद होना चाहिए. ये मैगजीन का नाम बताइए दोस्तों, कार्टून कौन से मैगजीन में ड्रॉ किया गया था. चलिए, ग्रेट. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, दिस इज क्रिएटिंग वेरी इंपॉर्टेंट सिनेरियो दोस्तों, है ना. ये फ्रांस में काफी ज्यादा हल्ला होने लगा, ठीक है. ओके, सिमिलरली पाकिस्तान में, जस्ट अ मिनट, ओके, सिमिलरली वी हैव पाकिस्तान, यस, शार्ले हेब्डो. बिल्कुल सही बात है ना, शार्ले हेब्डो. ओके, अगर आपको पता हो तो बहुत अच्छी बात है, दिस इज वेरी गुड, है ना. मैगजीन का नाम है, शार्ले हेब्डो. ओके, ग्रेट. सो वी आर टॉकिंग अबाउट पाकिस्तान, ठीक है, अक्टूबर महीने के बारे में बात हो रही है. पाकिस्तान में, ठीक है, इमरान खान जो प्राइम मिनिस्टर है उनके खिलाफ, ठीक है, प्रोटेस्ट रैली चालू हुई, ठीक है, और काफी दिक्कतें हुई दोस्तों. करीबन 450 से ज्यादा लोगों को अरेस्ट किया गया, ठीक है, 450 से ज्यादा लोगों को अरेस्ट किया गया. ओके, ठीक है. और बेसिकली उस समय पे है ना, जो पाकिस्तान के प्रीवियस प्राइम मिनिस्टर थे नवाज शरीफ, उनकी बेटी के ऊपर 200 केसेस लगाए गए और इनसे जिन्ना जी का अपमान हो रहा है, ऐसा करके उन्होंने बात किया गया दोस्तों. इसी समय पे वापस क्लाइमेट चेंज के बारे में बातें होने लगी. ब्राजील, फ्रांस में हैवी फ्लड आया. ओके, अमेरिका में डेल्टा साइक्लोन आया. वियतनाम में लिम्फा साइक्लोन आया, ठीक है, और लुजियाना में जेटी साइक्लोन आया, ठीक है. ये अलग अलग तरीके के साइक्लोन आए दोस्तों, ठीक है. दिस ऑल हैपन इन अक्टूबर मंथ. अक्टूबर मंथ इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों, ठीक है. अक्टूबर महीने में, ठीक है, है ना, काफी ज्यादा दिक्कतें आई दोस्तों, ये आपको बिल्कुल पता होना चाहिए, ठीक है. ओके, सिमिलरली अक्टूबर महीने में कुछ और महत्वपूर्ण चीजें हुई दोस्तों, ठीक है. ओके, व्हाट हैपन इन थाईलैंड. थाईलैंड पीपल प्रोटेस्टेड अगेंस्ट the, you can say king there, ठीक है दोस्तों. वहां पे जो राजा है, ठीक है, वो राजा का नाम बताइए दोस्तों, ठीक है. जो थाईलैंड है वहां के राजा का नाम बताइए, उसके खिलाफ लोगों ने प्रोटेस्ट चालू किया, ठीक है. ओके, वहां पे बहुत इंपॉर्टेंट रहा
पोलैंड ने एबॉर्शन को कंप्लीटली बैन कर दिया, कंप्लीटली बैन पोलैंड ने, कि भाई वहां पे एबॉर्शन होगा ही नहीं. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, नीदरलैंड्स ने एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया. नीदरलैंड्स ने, ठीक है, अगर कोई बच्चा है, ठीक है, अ चाइल्ड हु इज यू कैन से सफरिंग अ वेनेरियल डिजीज, ठीक है, ओके, वेनेरियल डिजीज जिसकी वजह से वो मरने वाला है, ठीक है, तो भैया उस समय पे उसको यू कैन से इच्छा मृत्यु यूथेनेशिया अलाउ किया जाएगा. ओके, यूथेनेशिया वॉज अलाउड फॉर चिल्ड्रन, ठीक है, नीदरलैंड में. ये बहुत बड़ा बदलाव लाया गया दोस्तों, ठीक है, बहुत बड़ा बदलाव लाया गया. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट इन नीदरलैंड्स, ठीक है. सिमिलरली इफ यू टॉक अबाउट यू कैन से चिले, चिले के अंदर काफी बड़े बड़े चेंजेस करे गए, उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन चेंजेस करे गए चिले में, ठीक है. 40 ईयर ओल्ड कॉन्स्टिट्यूशन टू बी चेंज्ड, इसके बारे में लड़ाइयां होने लगी दोस्तों. काफी बड़े बड़े बदलाव लाए गए चिले के अंदर, ठीक है. एंड टर्की में एक बहुत बड़ा अर्थक्वेक आया, ठीक है. अर्थक्वेक केम एट टर्की, विच इज 7 रिक्टर स्केल का. ओके, दिस इज ह्यूज. ओके, दिस इज वेरी ह्यूज. एंड सिमिलरली उसी समय पे कोलोराडो में, है ना, कोलोराडो में बहुत बड़ी आग लगी. ओके, सो एक तरीके से देखे इस समय पे अलग अलग तरीके की स्कूल कॉलेजेस खोली गई थी, फिर उसको वापस बंद करनी पड़ी पूरे यूरोप में, है ना. बिल्कुल सही बात है. आगे बढ़ सकते हैं इसके बारे में, बिल्कुल. नाउ वी कम टू नवंबर 2020. वेरी इंटरेस्टिंग थिंग्स, ठीक है. ओके, यस विधि, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी ईरान, वो तो शुरुआत से उसकी लड़ाई चल रही थी. ग्वादर पोर्ट एनसीपीईसी, ग्वादर पोर्ट एनसीपीईसी, दैट इज चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर डेवलप हो रहा था. बिल्कुल सही बताया आपने, ठीक है. नवंबर महीना वॉज वंस अगेन एन इश्यू रिलेटेड टू द प्रेसिडेंशियल इलेक्शन इन यूएसए. फ्रांस और इस्लाम देशों के बीच में लड़ाइयां, इसराइल और ईरान के बीच में कोल्ड वॉर, ठीक है. ईरान के जो वैज्ञानिक थे, दैट इज यू कैन से न्यूक्लियर साइंटिस्ट मोहसिन फकरीजादे, उनकी हत्या करी गई, ठीक है. तो काफी ज्यादा दिक्कत हुई दोस्तों, ठीक है. ओके, सो फाइनली नवंबर में 46th प्रेसिडेंट गॉट इलेक्टेड, ठीक है, दैट इज जो बाइडेन, ठीक है, उनकी जीत हुई, जो बाइडेन. ओके, ही इज फ्रॉम डेमोक्रेटिक पार्टी, ही इज फ्रॉम डेमोक्रेटिक पार्टी. ओके, एंड वी हैव अनदर पर्सन कमिंग फ्रॉम यू कैन से द रिपब्लिक पार्टी, विच इज ट्रम्प साहब. ट्रम्प साहब पिछले करीबन यू कैन से कुछ सालों में ऐसे पहले प्रेसिडेंट बने होंगे जिन्होंने 2 साल कंटिन्यूअस यू कैन से राज नहीं किया, ठीक है. ही इज अ 77 ईयर ओल्ड चैप. ओके, कमला हैरिस बिकेम फर्स्ट, कमला हैरिस बिकेम द फर्स्ट एशियन अफ्रीकन अमेरिकन, ओके, टू बिकम द वाइस प्रेसिडेंट. ओके, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. सिमिलरली इफ यू टॉक अबाउट म्यांमार, ओके, सिमिलरली इफ यू टॉक अबाउट म्यांमार, देयर इज आंग सान सू ची. ओके, आंग सान सू ची, ठीक है, शी ऑल्सो वन इट. उनकी नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी ने वापस इलेक्शन जीता, ठीक है, वापस इलेक्शन जीता, ठीक है. नाउ ऑब्वियसली शी कैन नॉट बिकम दी यू कैन से प्रेसिडेंट देयर, बट एनीवे शी कैन कंटिन्यू डूइंग इट. ओके, एंड कंट्रोलिंग द एंटायर एरिया. ओके, फ्रांस और इस्लामिक कंट्रीज के बीच में, ठीक है, कोल्ड वॉर चल रही है ना. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, काफी ज्यादा लड़ाइयां हुई. ओके, 26 ईयर्स में पहली बार, ठीक है, इसराइल का प्लेन, इसराइल प्लेन लैंडेड इन दुबई, ठीक है, विच इज बिकॉज ऑफ अब्राहम अकॉर्ड. किसकी वजह से दोस्तों ये पीस एग्रीमेंट हुआ जिसका नाम है अब्राहम अकॉर्ड. ओके, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है. इसराइल ने
ईरान में घुस के अलकायदा का जो एक टेररिस्ट था, अलकायदा का जो टेररिस्ट था, ठीक है, अबू मोहम्मद की हत्या करी, ठीक है, ओके, ही वॉज किल्ड बाय इज़राइल। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ओके, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। उसी समय पे जेम्स बॉन्ड की पोजीशन, जेम्स बॉन्ड का कैरेक्टर, किरदार, वजह मतलब करने वाले शॉन कॉनरी की डेथ हो गई, ओके, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। एंड सिमिलरली फादर वालेस, ठीक है, जो स्पेन में जन्मे थे बट वो इंडिया में है ना बहुत अच्छा काम करते थे, ठीक है, गुजरात में रहते थे, ठीक है, शॉन फादर वॉलेस, उनकी भी डेथ हुई, ओके, ठीक है भाई। जॉय बाइडेन विल बिकम द प्रेसिडेंट, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, है ना, बहुत ही मजेदार हुआ, ठीक है। एंड कमला हैरिस, शी बिकेम द फर्स्ट एशियन अफ्रीकन टू गेट इनटू दिस। उसके साथ साथ नवंबर महीने में कुछ और महत्वपूर्ण चीजें हुई, बिल्कुल ध्यान रखना, है ना। ऑस्कार अवार्ड के अंदर पहली बार दे अलाउड ओटीटी प्लेटफॉर्म पे रिलीज करने वाली मूवीज विल बी कंटेस्टिंग, ऐसा उन्होंने अप्रूव कर दिया, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ओके, ठीक है। फिर ग्वाटेमाला के अंदर, ठीक है, ग्वाटेमाला के अंदर काफी ज्यादा प्रोटेस्ट होने लगा, जहां पे लोगों ने, ठीक है, गवर्नमेंट के जो पॉलिसीज थे उस पॉलिसीज के खिलाफ है ना दिक्कत करने लगे, है ना। ग्वाटेमाला प्रोटेस्ट प्राइमरली क्योंकि वहां पे जो एमपीज थी उनकी सैलरीज उन्होंने बढ़ाने का वादा किया, जिसकी वजह से लोगों ने हल्ला करना चालू किया। इनफैक्ट उन्होंने पार्लियामेंट हाउस के ऊपर अटैक किया और आग लगा दी, ठीक है, दे क्रिएटेड आर्सन देयर, सो दिस इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट, ओके, ठीक है, ओके, चलिए ग्रेट दोस्तों, ओके। एंड सिमिलरली जो वेटिकन के पॉप फ्रांसिस है, ठीक है, पॉप फ्रांसिस ने बहुत ही मजेदार चीज करी, 13 न्यू कार्डिनल्स बनाए, ठीक है, उनमें पहली बार अफ्रीकन अमेरिकन कार्डिनल्स बनाए गए, अफ्रीकन अमेरिकन कार्डिनल्स बनाए गए, दिस हैज क्रिएटेड वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, ओके, चलिए ग्रेट। देन वी कम टू डिसेंबर, जस्ट अ मिनट, यस, सो वी कम टू डिसेंबर 2020, ओके, डिसेंबर 2020, ठीक है, फॉर द फर्स्ट टाइम, ठीक है, बहुत अच्छी न्यूज आई दोस्तों, ब्रिटेन अप्रूव्ड वैक्सीन एंड इट इज गिवन टू 91 ईयर ओल्ड लेडी मार्गरेट किनन, ओके, है ना, मार्गरेट किनन, ठीक है, मार्गरेट किनन को पहली वैक्सीन मिली, ठीक है, दैट इज इन यूके, ओके। सिमिलरली 14 दिसंबर को फर्स्ट, मतलब 14 दिसंबर को यूएसए में, है ना, द फर्स्ट वैक्सीन इज गिवन टू अ नर्स कॉल्ड सैंड्रा लिंडसेन, है ना, शी वॉज अ ब्लैक नर्स और उनको ये मिला गया, ओके। सिमिलरली टाइम मैगजीन ने, ठीक है, मैगजीन ने ईयर 2020 के ऊपर क्रॉस मारा और बोला द वर्स्ट ईयर एवर, ऐसा उन्होंने बोला, है ना, वर्स्ट ईयर एवर ऐसा करके उन्होंने बोला। सिमिलरली पर्सन ऑफ द ईयर, ठीक है, सिमिलरली पर्सन ऑफ द ईयर, ठीक है, दैट इज गिवन टू जॉय बाइडेन एंड कमला हैरिस, ठीक है, इन दोनों को इन्होंने नाम दिया, ये सुनो, दिस इज वेरी क्रूशियल दोस्तों, ये बिल्कुल याद रखिएगा, है ना। उसके साथ साथ, ठीक है भाई, जूम ऐप के आदमी जो है, ठीक है, एरिक युआन, उनको नाम दिया गया बिजनेस पर्सन ऑफ द ईयर का अवार्ड,
is given to Eric Yuan from Zoom. Yes, Utkarsh Upadhyay ji. Okay. Happy New Year to you. Okay. Thank you very much. आप इतना सारा लिखेंगे है ना तो अच्छी बात नहीं है बट हमने देख लिया ओके थैंक यू वेरी मच बिजनेस पर्सन ऑफ द ईयर ओके ठीक है देन यू कैन से कोरियन बैंड बिट्स ठीक है ओके कोरियन बैंड बिट्स उनको नाम दिया गया द एंटरटेनमेंट ऑफ द ईयर ठीक है सो द एंटरटेनर ऑफ द ईयर ठीक है दैट इज कोरियन बैंड ओके उसको मिला एंड सिमिलरली द किड ऑफ द ईयर इज गिवन टू गीतांजलि राव ओके चलिए ग्रेट दिस इज वंडरफुल ओके फिर उसके बाद अगर हम बात करें ईरान है ना अब हम बात करते हैं दोस्तों ईरान के साथ हुआ कि उनके जो एक न्यूक्लियर साइंटिस्ट थे ठीक है ना न्यूक्लियर साइंटिस्ट जिसका नाम था किसको याद है नाम भैया मैंने शुरुआत में ही बताया था आपको ठीक है क्या नाम था ईरान के जो भाई साहब थे फखरीजाद है ना ठीक है उनको एक तरीके से रिमोट कंट्रोल मशीन गन से उनकी डेथ करी गई ओके ही वाज किल्ड ठीक है आरोप लगाए इसराइल के ऊपर देखते हैं क्या होता है ठीक है ओके सिमिलरली इफ यू टॉक अबाउट डेनमार्क ने एक मजेदार सी चीज करी ठीक है उन्होंने फर्स्ट अंडर सी राउंड अबाउट टनल बनाई इन्होंने ठीक है दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट ओके ठीक है एंड देन यूएसए ने यस फखरीजादे बिल्कुल सही बात है फखरीजाद ठीक है यूएसए ने पहला वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ऑटोनोमस रॉकेट लॉन्चर ड्रोन ठीक है ये उन्होंने एस्टैब्लिश किया दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट ओके चलिए ग्रेट दोस्तों ठीक है ओके इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो काफी दिक्कतें हुई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के एआई एथिक्स के ऊपर काम करने वाले गूगल के गेबुरू को रिजाइन करवा दिया उनको फायर कर दिया गूगल ने ठीक है नौकरी से निकाल दिया ठीक है क्योंकि वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एथिक्स के ऊपर काम कर रहे थे और उसके साथ साथ अर्जेंटीना ने ठीक है एबॉर्शन के ऊपर लॉ बनाए और एबॉर्शन को लीगल घोषित किया ओके चलिए ग्रेट दोस्तों यस भाविका द्विवेदी स्पुतनिक है ना स्पुतनिक का इतना अप्रूवल इतना स्ट्रांग है नहीं ठीक है इसकी वजह से हम उसके बारे में बात नहीं कर रहे ठीक है जिसका स्ट्रांग है वो हमने बात करी ठीक है आई एम श्योर यू अंडरस्टूड दिस एंटायर आइडिया ठीक है सो दोस्तों ये हमारे दो सीरीज ऑफ सेशंस थे ठीक है आपने देखे है ना आई एम श्योर यू मस्ट हैव एंजॉयड इट ठीक है हम आपके लिए अलग अलग तरीके के सेशन लाने वाले हैं एंड आई एम श्योर यू विल बी इन अ पोजिशन टू अंडरस्टैंड इट हमारी तरफ से आपके लिए एक और थ्रोबैक का सीरीज चालू होने वाला है आज से चालू होगा ठीक है आपको इसके वीडियोस मिलना चालू होंगे ठीक है ओके गायत्री जी हमने नेशनल इश्यूज ऑलरेडी बना चुके हैं कल हमने किया था ठीक है ओके और आज हम इंटरनेशनल इश्यूज के बारे में बात कर रहे हैं ठीक है आई होप दिस इज हेल्पिंग यू और थ्रोबैक के सीरीज आपके लिए मिलना चालू हो जाएगी एंड आई एम श्योर यू विल बी वेरी हैप्पी विद ऑल दिस थिंग्स ओके चलिए ग्रेट है दोस्तों थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग ईयर एंड वॉचिंग दिस इतने सारे लोग आए हैं इस वीडियो को लाइक करना भूलिएगा मत एंड डू नॉट मिस आउट टू सब्सक्राइब टू अवर चैनल ओके हैप्पी न्यू ईयर वंस अगेन एंड ऑल द बेस्ट थैंक यू